नमस्कार सलाम अलैकुम प्रिय व्यूअर्स, आज न्यू आपलम डीएसए फुटबल ग्राउंड থেকে আপনাদের জন্য সরাসরি একটি ম্যাচ নিয়ে আসছি। ব্লু হিলস বনাম পাকিস্তান এর মধ্যে হওয়া আজকে একটি মেগা ফাইনাল ম্যাচ। ম্যাচটিকে উপভোগ করুন এবং ভিডিওটিকে শেয়ার করে দেবেন যাতে অন্যরা দেখতে পারে। বনাম পাকিস্তানের মধ্যে এই ফাইনাল মেগা ফাইনালের ম্যাচ। ম্যাচের এখনই মেঘ কোনো প্রকার না, কি ধরনের তার ঝাপু বুঝতে পারছেন। ব্লু হিলস প্লেস আবার ফিল্ডিং পজিশনে থ্রো, এমন ভাবে টান টান উত্তেজনা চলছে, দেখতেই পাচ্ছেন। প্রত্যেকটি প্লেয়ার নিজের সর্বশ্রেষ্ঠ খেলা দেওয়ার চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে, তো দর্শকদের কাছে অনুরোধ এবং এই উৎসাহের দ্বারাই ম্যাচটি যত সময় যাবে আরও কঠিন লড়াইয়ের সম্মুখীন হতে হবে দুটি দলকে। খুবই সুন্দর পাস, ছোট ছোট পাস এবং এই পাসটা দিল খেলোয়াড়, না এখন অব্দি কোনো প্রকার গোল হয়নি। দুটি দল একে অন্যের উপর চাপ সৃষ্টি করছে, গোল করার চেষ্টা অব্যাহত রাখছে, কিন্তু এখন অব্দি কোনো প্রকার গোল হয়নি। ব্লু হিলসের দখলে বল রয়েছে, ব্লু হিলসের নাইজেরিয়ান, আপনাদের এজন্য বলে দিই, নাইজেরিয়ান প্লেয়ার, দুজন নাইজেরিয়ান প্লেয়ার ব্লু হিলসের তরফ থেকে খেলছেন। ব্লু হিলস হোয়াইট এবং ব্লু কালারের জার্সিতে রয়েছে, ব্লু হিলস এবং রেড হোয়াইট কালারের জার্সিতে রয়েছে পাকিস্তান। তো দর্শকবৃন্দ, বর্তমানে দুজন নাইজেরিয়ান প্লেয়ার ইতিমধ্যে গ্রাউন্ডের মধ্যে আছেন এবং দুটি প্লেয়ার খুবই ভালো দুটি দল নিজের দলকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য আপ্রাণ চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন, খুবই সুন্দরভাবে খেলাকে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছেন। দেখতে পাচ্ছেন আবার অ্যাটাকিং পজিশন, ছোটো ছোটো পাস দিয়ে আবার লং পাসের মাধ্যমেও তারা নিজেদের যে খেলা রয়েছে তা খেলাকে সাজানোর চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। খুবই সুন্দরভাবে ম্যাচকে পরিচালনা করতে সামনে আদার, আবার পাকিস্তান অ্যাটাকিং পজিশন, গোল দিয়ে ডিফেন্সের মধ্যে চান্স, কিন্তু সিউজু গোলি মারার শুনতে মন যাবে অডিয়েন্সরা, কই বড় দর্শকরা কিভাবে নিজের এই অর ফিট সে অ্যাটাকিং পজিশন বানানোর কি কোশিশ পাকিস্তানের, দেখা যাক পাকিস্তানের নিজের দলের সমর্থকরা নিজের দলকে উৎসাহ দেওয়ার চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে। সুন্দর শট, চান্স, আবার চান্স, কিন্তু চান্স কাজে লাগে না, অফসাইডের নির্দেশ, প্রতিপক্ষের উপর চাপ সৃষ্টি করার চেষ্টা চালিয়েছে, কিন্তু পাকিস্তানের প্লেয়াররা বারবার অ্যাটাকিং পজিশনে আসছে, তাদের যে স্কিল রয়েছে, পাসিং স্কিল রয়েছে তা খুবই
सुंदर शायद फाउल्स हुआ है और इस बीच फिर से আর সবার কাছে অনুরোধ থাকলো ভিডিওটিকে শেয়ার করে দেবেন লাইভটিকে শেয়ার করবেন প্লেয়ার্স নাইজেরিয়ান যে দুজন প্লেয়ার খুব সুন্দর শট দেখতে পাচ্ছেন কারণ শট কিছু সুন্দর লাগ নিয়ে করেছে 6 নম্বর গাছ বল নিয়ে বারবার আবার এটাকে পজিশন প্রতিটা প্লেয়ার নিজে সর্বশ্রেষ্ঠ খেলা নিয়ে এগিয়ে চলে আসছেন খুব সুন্দরভাবে দেখতে পাচ্ছেন খুব সুন্দর চান্স ছিল কিন্তু আবার মিস হয়ে গিয়েছে বারবার সুযোগ বারবার मैच आप लोगों के सामने DHS हाथलॉक फुटबॉल ग्राउंड से और ये मैच को मेगा फाइनल मैच है और इस मैच में जो लोग जीतेंगे जो टीम जीतेगा उसको चैंपियन ट्रॉफी के साथ साथ 3 लाख रुपए का मनी प्राइज मिलेगा जो रनर्स अप होंगे उनको 2 लाख का प्राइज मिलेगा तो बेहतरीन फुटबॉल का नजारा आज हम DHS ग्राउंड से देख रहे हैं और इस दर्शकों से भरा हुआ है ग्राउंड में जिस तरह से क्राउड का जो साउंड है वो आप लोग महसूस कर सकते हैं इस बीच बॉल लाइन से बाहर हाफ एन आवर हो चुका है मगर अभी तक कोई भी गोल करने में सक्षम नहीं हुआ है दोनों ही टीम बराबर में थे गोल शून्य रखा है पूरी तरह से अभी तक कुछ ही प्रकार का कोई गोल नहीं हुआ है और ये हाफ लंग का नजारा हाफ टाइम के बीच आप लोगों को दिखाने का कोशिश बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सुंदर एक नजारा देख सकते हैं इस वीडियो का इस जो अभी सीन देख रहे हैं इसमें एक ब्लॉग वीडियो भी है हमारे चैनल पे तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया नजारा है इस बीच और यह है चैंपियंस ट्रॉफी तो दोस्तों एक बार फिर आप लोगों को स्वागत है मैच के दूसरे हाफ पे ब्लू हिल्स FC 0 और कुकिस्तान FC 0 अभी तक किसी प्रकार का कोई गोल नहीं हुआ है दोनों ही टीम अपने टीम को बढ़ाने की टीम को बढ़त दिलाने का कोशिश जारी रख चुके हैं दोनों ही टीम का और बेहतरीन खेल का आज नजारा हम लोग ग्राउंड में देख सकते हैं तकरीबन 15 से 20 हजार फुटबॉल प्रेमी बोल सकते हैं या क्राउड बोल सकते हैं जो मैच को देखने के लिए आए हैं और उन लोगों को जो आज शोर है उसी वजह से समझ में आ सकता है कि दोनों टीम को बहुत बड़ा एक फ्रेंड सर्कल है और सब लोग आज मैच में अपने अपने टीम को सपोर्ट कर रहे हैं इस बीच ब्लू हिल्स के टीम्स पूरी तरह से अटैकिंग पोजीशन में और चांस लेंगे अभी गोल को डीप पोस्ट के पास ही है बेहतरीन खेल का नजारा ग्राउंड के बीच ग्राउंड का जो मैच को जो चला रहे हैं वो शामे मोहम्मद बड़ भैया बहुत ही बेहतरीन रेफरी और उनके साथ जो दो और रेफरी है शंकर भट्टाचार्य और उनके साथ बाबुल मुरा बहुत ही अनुभवी रेफरी है लाइन्समैन भी लोग बहुत ही बेहतरीन काम करते और मैच को बहुत अच्छी तरीके से परिचालना कर रहे हैं तो प्यारे व्यूअर्स बेहतरीन एक मेगा फाइनल मैच आप लोगों के सामने और इस बीच एक चांस मिला है ब्लू हिल्स टीम को फ्री किक लेने का देखिए फ्री किक में एक चांस मिलता है उस चांस को काम पे लगा सकते हैं या नहीं तो बेहतरीन चांस लेकिन कोई लाभ नहीं हुआ अभी कॉर्नर शॉट ब्लू हिल्स बेहतरीन शॉट्स लेकिन बार के ऊपर से निकल गया न्यू हाफ लॉन्ग DHS फुटबॉल ग्राउंड से सीधा आप लोगों के सामने मेगा फाइनल मैच ब्लू हिल्स FC वर्सेस कुकिस्तान FC मैच का आखिरी टाइम नजदीकी है मगर इस बीच अभी तक कोई इसी प्रकार का बढ़त नहीं मिला है ब्लू हिल्स को या फिर कुकिस्तान को और एक चांस हो सकता है कॉर्नर शॉट्स
लेकिन किसी प्रकार का कोई हानि नहीं। दोनों ही टीम अपने अपने टीम को बढ़त दिलाने का कोशिश में लगे हुए हैं और बेहतरीन एक फुटबॉल हम लोग आज नीचे से हाफलॉन्ग फुटबॉल ग्राउंड से देख रहे हैं बेहतरीन नज़ारे के साथ। और इस बीच और एक चांस, ब्लूज के पास बॉल, बॉल लेके आगे बढ़े और देखते हैं छोटे छोटा छोटा पास के देखे आपने जो फुटबॉल स्किल है स्किल को आगे बढ़ाने का कोशिश, डायरेक्ट हिट मगर किसी तरह का लाभ नहीं। गोलकीपर जो बॉल के ऊपर नजर बनाए हुए थे इसी वजह से किसी तरह का जो चांस नहीं हुआ। और इस बीच प्लेयर के बीच कुछ मनमुटाव सामने दिखाई दे रहा है। और जितने भी न्यू व्यूअर्स हमारे साथ आए उनके लिए बोल से बोल देते ब्लू कलर के जर्सी पे है ब्लू हिल्स एसी और रेड कलर के जर्सी पे कुकिस्तान एफसी। मैच में अभी तक किसी प्रकार का कोई गोल नहीं हुआ है, दोनों टीम अपने अपने क्षमता पे है, किसी तरह का कोई गोल नहीं हुआ है। बेहतरीन खेल का नजर आज हम लोग देख सकते हैं और ये डायरेक्ट हिट शॉट्स ऊपर से मगर अभी एक चांस बन सकता है। ब्लू हिल्स के प्लेयर्स आगे बढ़ रहे हैं, देखते हैं मिस हुआ है इसी के बीच और एक चांस मिस होने का एक चांस था गोल होने का मगर ये फिर से शॉट्स और पोस्ट के अंदर और इसी के साथ एक गोल 1-0 से बढ़त बना चुके हैं ब्लू हिल्स की टीम। और बेहतरीन फुटबॉल का नजारा देखते हुए हम लोग अभी ग्राउंड के ऊपर ब्लू हिल्स की तरफ से एक गोल दागे जा चुके हैं पाकिस्तान को, एक गोल का बढ़त बन चुका है ब्लू हिल्स एक और उसके साथ पाकिस्तान 0। तो ये सेलिब्रेशन का मौका है इतने टाइम के खेल के बाद ब्लू हिल्स एक गोल से आगे है। अभी इस मैच में एक मेगा फाइनल मैच है दोस्तों को व्यूअर्स के अवगति के लिए बोल सकते हैं। इस मैच में जो फाइनल मैच जो जीतेगा जो इस मैच इस टूर्नामेंट का चैंपियन होगा उस चैंपियंस टीम को 3 लाख रुपए का प्राइज मनी मिलेगा, उसके साथ एक ट्रॉफी मिलेगा और 2 प्लेयर्स को गवर्नमेंट के तरफ से नौकरी भी मिलेगा। बेहतरीन नजारा फिर से अटैकिंग पोजीशन और ब्लू हिल्स के बीच अचानक से इतना अटैकिंग पोजीशन में खेलना खेल दिखाई दे रहा है हम लोगों को और ये बेहतरीन चांस मगर ऑफ टारगेट था। फिलहाल मैच का स्थिति ब्लू हिल्स চেষ্টা কিন্তু বল ক্লিয়ার করতে সক্ষম কিন্তু কল্পস্থলী ব্লু হিলস একটি সুবর্ণ সুযোগ রয়েছে আর এতে বাদার একটি গোল, একটি ভুলের কারণে সম্পূর্ণ পেস পাতা রয়েছে তার সুযোগকে কাজে লাগিয়েছে ব্লু হিলস। দেখতে পাচ্ছেন ব্লু হিলস উন হয়ে যাওয়ার সম্ভাবনা বেশি হয়ে গেছে কারণ খুবই অল্প সময় বাকি রয়েছে আমাদের যে রেফারি রয়েছে কোনো হঠাৎ এমনও সম্ভব হতে পারে যে 2-0 কিন্তু ম্যাচের রেজাল্ট অন্তিম রেজাল্ট চলে এসেছে আর ব্লু হিলস এই মেগা ফাইনাল জয়লাভ করে গোল খুবই ভালো ব্লু হিলস আজ ফুটবল এবং ব্লু হিলস কাপ এই ম্যাচের জয়লাভ করেছে এবং 2-0 গোলে জয়লাভ করেছে পাকিস্তান এফসি। দর্শক বন্ধু এর মধ্যে 19th সিএমস পক্ষ থেকে আজকের 2023 কাপ ऐसी दूसरे वीडियो को देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फॉलो कीजिए कॉमर्स एंटरटेनमेंट यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल।
तो दोस्तों सेलिब्रेशन टाइम, ब्लू हिल्स चैंपियन 2023 सेम्स कप, और इसी बीच ब्लू हिल्स के प्लेयर्स, टीम प्लेयर्स ऑडियंस को संबोधन करते हुए, और कुछ ही देर में प्राइज सेरेमनी स्टार्ट होगा। तो साथ रहिए और वीडियो को शेयर कीजिए, जिसके वजह से आने वाले दिनों में आप लोगों के लिए बहुत सारा वीडियो लेके आ सके। धन्यवाद। और सप्लाई इन दिन फुटबल हम लोगों और क्रिपो इन मजा से मिलना जी डिमा हासाबी फुटबल के आसाम विशेगा जी इंडियन विशेगा जी आर्स कानी निकले इन इसी जुर्मा जो जी क्रिप लंफा और निकले फिर हम जो माखा समारी से ब्लू हिल्स से नमस्कार जुटाए। तो आज 19 सीएम कप का फाइनल हो गया है और जीतने वाला का कॉन्ग्रेचुलेशन, और सेकेंड रनर अप मिला है। आप लोग भी बहुत अच्छा खेला है, आने वाला साल में और भी कोशिश करिए, और आने वाला दिन में फुटबॉल हिमा हसाव को बहुत आगे लेके जाना है और असम को भी बहुत आगे लेके जाना है। और हम लोग हिमा हसाव में जितना भी आज का दिन में फुटबॉल अलग अलग जगह पे फुटबॉल लवर्स को खेलने के लिए मिलता है, और आने वाला दिन से भी एमएससी कप 20 का इसमें खाली ये टूर्नामेंट में आप लोग का फिट रहना भी जरूरी है, और जो असम का जो फिजिकल फिटनेस का जो अच्छा जॉब निकलता है उसमें आप लोग बहुत मिला है। माइबंग से हो, कलासन हो, माहूर से हो, और हापलोंग से हो, बहुत मिला है। तो इसलिए इसमें आप लोग अच्छा से खेलिए, और आने वाला दिन में 17 हम लोग का फुटबॉल ग्राउंड स्टेडियम बना रहा है, उसमें से हम लोग का हर ग्राउंड में खेलने के लिए आप देखिए थोड़ा साइड कर दो ना। सुनिए अभी जा
जल्दी फोटो उठाओ।